कल्लू दादा जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, जब तक सूरज चांद रहेगा कल्लू दादा का नाम रहेगा। अरे भाभी जी, घर में कोई है क्या? देखिए कौन आया है। अबे कौन है तू? मैं आपका विधायक कल्लू दादा, आपका बहुमूल्य वोट देकर मुझे चुनाव जिताए। साले ऐसा रेपट पड़ेगा, थोपड़ेगा, नक्शा चेंज हो जाएगा। दिख नहीं रहा फैमिली प्लानिंग चल रही है, निकल। अरे इधर आओ, इधर इन भाई साहब के पास। नमस्ते भाई साहब, मैं विधायक कल्लू दादा, आप वोट मुझे ही देना। अरे बिल्कुल आपको ही देंगे, बस आप पीने का जुगाड़ करवा दो, सारे मोहल्ले के वोट आपको ही मिलेंगे। अरे जुगाड़ हो जाएगा भाई साहब। कल्लू दादा अब कहाँ चलना है? वार्ड नंबर 11 में चलो। अरे रे क्या हो गया? कल्लू दादा आपके स्वागत में लोग आए हैं। साले बाहर निकल कल्लू, विधायक बनके गवर्नमेंट के पैसे खाता है। हाँ निकल बाहर, निकल बाहर। भाइयों और बहनों गुस्सा मत करो। अबे मारो साले को। अरे छोड़ दो, मैं होने वाला विधायक हूँ।